डियर एस्पिरेंट, आईसी इंजन के लेक्चर सीरीज में आप सभी लोगों का स्वागत है और ये है हमारा 21st लेक्चर नंबर। जो लेक्चर है ना, एकदम एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर आप एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, थोड़ा गला भी फंस रहा है, अगर आप एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो और आपके सिलेबस में आईसी इंजन है तो वहां पे नॉकिंग या डेटोनेशन से क्वेश्चंस होंगे ही होंगे। मतलब बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है जैसे प्यार होने के बाद ब्रेकअप होना। ब्रेकअप नहीं हुआ, उन्हीं से शादी हो गई जिनसे प्यार था, तो फिर गाते रहना कि जिंदगी मौत ना बन जाए संभालो यारों। खैर, अगर मैं सामने होता तो आप जरूर पूछते सर आपका कितनी बार ब्रेकअप हुआ है, क्योंकि ये खुराफात तो आता है दिमाग में। तो मैं अगर मतलब सच बताऊं तो याद नहीं है एग्जैक्टली, पर 4-5 बार तो हुआ ही था ना। मतलब किसी ने कहा है कि झूठ बोलो, बार बार झूठ बोलो, लगातार झूठ बोलो, जितनी बार बोल सकते हो उतनी बार बोलो, तो हम भी वही कर रहे हैं। खैर, आगे बढ़ते हैं इस फासले से और डिस्कस करते हैं कि आज का हमारा कंटेंट क्या है। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे फिनोमिना ऑफ नॉकिंग। एसआई इंजन में फिनोमिना है क्या भाई? एग्जैक्टली नॉकिंग है, नॉकिंग का फिनोमिना है क्या, आती क्या है, रीजन क्या है इसका, नॉकिंग होता ही क्यों है। फिर डिस्कस करेंगे कि अगर नॉकिंग हो रहा है तो कोई तो फैक्टर होगा जिसके वजह से नॉकिंग हो रहा है, तो क्यों हो रहा है। जब उस फैक्टर को समझ जाएंगे तो कोशिश करेंगे कि ये ना हो, क्योंकि अच्छी बात नहीं है नॉकिंग। आपको इतना तो पता ही होगा, नहीं पता होगा तभी पता चल जाएगा कि नॉकिंग से नुकसान क्या है। अगर नुकसान है तो वो कौन कौन से फैक्टर हैं जो इफेक्ट करते हैं और कैसे हम नॉकिंग को रिड्यूस कर सकते हैं। फिर उसके बाद अगर हम रिड्यूस नहीं कर पाए तो उसका इंपैक्ट क्या होगा हमारे सिस्टम पे, नुकसान क्या हो सकता है, क्या उसका कुछ फायदा भी है या नुकसान ही नुकसान है। इन सारी बातों को समझेंगे और उससे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि समझने के बाद जो लास्ट में हम आज 25 to 28 क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं डिटेल में। और मैं कह रहा हूं हो सकता है यही क्वेश्चन जो हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं बहुत रिपीटेटिव क्वेश्चन है, कई सारे एग्जाम में पूछे गए कि क्वेश्चन हो सकता है आपके एग्जाम में भी रहे। किसी एक टॉपिक पे 20 to 30 क्वेश्चन डिस्कस करना कम नहीं होता, किसी एक टॉपिक है, नॉकिंग जैसे टॉपिक पे, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि नॉकिंग बेसिकली है क्या। पर उससे पहले एक बात और आप समझ लो कि ये मेरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं, अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो कर लीजिए, बाकियों को भी बताते रहिए। इससे क्या होता है, ज्ञान में वर्धन होता है। एक बार करके देखिए, ज्ञान जरूर बढ़ेगा आपका। चलिए अब समझते हैं, ज्ञान को थोड़ा और आगे ले जाते हैं और बढ़ाते हैं। क्या है बेसिकली नॉकिंग? तो सबसे पहले इसको समझने के लिए ना अपना इंजन सिलेंडर और ट्रेडिशनल वाला जो डायग्राम है जो हर बुक में दिखता है वही बना लेता हूं। और ये मान के चल लेते हैं कि ये हमारा पिस्टन है और ये अपने टॉप डेड सेंटर पे है। कहां पे है भाई? ये अपने टीडीसी पे है, ठीक है। और इसमें क्या होगी बेसिकली भाई, कंप्रेस गैसेस होंगी ना। कंप्रेस गैसेस पूरी तरीके से इसमें फिल होंगी, इस तरीके से गैसेस होंगी, ये पूरा कंप्रेस्ड गैसेस हैं। अब क्या होगा, यहां पे होगी स्पार्किंग, क्योंकि ये अपने है टीडीसी पे, यहां पे लगा होगा स्पार्क प्लग। अब जरूरी नहीं है कि सेंटर में ही स्पार्क प्लग हो, अगर एक रहेगा तो जरूरी है कि वो सेंटर में ही होगा। उसका भी रीजन है, हम चाहते हैं कि जो हमारी फ्लेम जनरेट हो उसको इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल करना पड़े थ्रू आउट द बोर। ऐसा ना हो कि एक साइड में वो जल्दी से हिट करे और दूसरे साइड में ट्रेवल करने में उसको बहुत ज्यादा टाइम लग जाए, उसके वजह से भी नॉकिंग बढ़ जाएगी। तो नॉकिंग को मिनिमाइज करने के लिए हम इसको बीच में लगाते हैं। अब एक से ज्यादा अगर स्पार्क प्लग है तो वो सेंटर से थोड़ा सा हट के भी लगाते हैं। हाँ, ये भी बात सही है, सिलेंडर में एक से ज्यादा भी स्पार्क प्लग लगाए जाते हैं ताकि नॉकिंग को हम रिड्यूस कर पाएं। बहुत सारे व्हीकल्स में, बाइक्स में भी आपने देखे होंगे एक से ज्यादा होते हैं कई जगह पे, ठीक है। इससे पहले हमने फ्लेम के बारे में पढ़ा हुआ है, फ्लेम प्रोपगेशन के बारे में भी पढ़ा हुआ है। तो जब यहाँ पे आपकी स्पार्किंग होगी तो क्या जनरेट होगी, एक फ्लेम जनरेट होगी और फ्लेम कुछ इस तरीके से प्रोपगेट करेगी, ठीक है। फ्लेम कुछ इस तरीके से प्रोपगेट करेगी, जैसे यहाँ पे आपको यूनिफॉर्म प्रोपगेशन दिखा रहा होगा। क्योंकि ये सर्कल में नहीं है इसलिए आपको ऐसा नजर आ रहा है, नहीं तो सर्कल में रहेगा तो कुछ इस तरीके से आपको फ्लेम प्रोपगेशन दिखाई दे रहा है, ठीक है। ये है नॉर्मल कंबशन, आपको दिख रहा होगा यूनिफॉर्मली हमारी फ्लेम ट्रेवल कर रही है, डिस्ट्रीब्यूट हो रही है यूनिफॉर्मली, कोई भेदभाव है नहीं। पर यह है एबनॉर्मल कंबशन, मतलब जो नॉर्मल नहीं है, या फिर इसे हम कहते हैं कंबशन विथ डेटोनेशन या कंबशन विथ नॉकिंग। इसमें क्या होता है आगे डिस्कस करेंगे, उससे पहले देखते हैं कि ये नॉकिंग होती ही क्यों है या डेटोनेशन आता ही क्यों है हमारे सिस्टम में।
अब जैसे मैंने आपको कहा कि यहां पे क्या होगा, फ्लेम ट्रेवल कर रही है, तो आप सोच के देखो कि यहां पे जो मॉलिक्यूल है, इस मॉलिक्यूल का क्या हुआ भाई, कंबशन में पार्टिसिपेशन हुआ, इसका टेम्परेचर बढ़ा होगा, इसका प्रेशर भी बढ़ा होगा ऑब्वियसली। अब यहां पे जो जो मॉलिक्यूल्स कहना ठीक नहीं है, चार्ज कह लेते हैं, तो जो जो चार्ज कंबशन में पार्टिसिपेट कर रहा होगा, उस चार्ज का प्रेशर और टेम्परेचर उस चार्ज के कंपैरिजन में ज्यादा होगा जो अभी कंबशन में पार्टिसिपेट नहीं किया होगा, या उसे हम कह सकते हैं अनबर्न्ड चार्ज पार्टिकल। तो उसका प्रेशर और टेम्परेचर क्या होगा, कम होगा। ऑब्वियसली जिन्होंने पार्टिसिपेट कर लिया उनका ज्यादा होगा। अब चूंकि यहां पे प्रेशर ज्यादा है तो फिर क्या होगा, एक्सपेंशन होगा। एक्सपेंशन होता है एडियाबैटिक एक्सपेंशन। यहां पे हम कहते हैं चूंकि प्रेशर ज्यादा है तो प्रेशर को क्या करेगा, इक्वलाइज करेगा ना सिस्टम हमारा। ऐसा तो है ही नहीं कि एक सिस्टम के अंदर ही कोई वेरिएशन, कोई वेरियर नहीं है और एक साइड ज्यादा प्रेशर होगा दूसरे साइड कम प्रेशर होगा। अगर इस सिस्टम में यहां पे प्रेशर ज्यादा है यहां पे कम है तो ये क्या होगा, एक्सपेंड होगा हमारा सिस्टम। तो डेफिनेटली ये क्या करते हैं, एक्सपेंड होते हैं, जिसे हम कहते हैं एडियाबैटिक एक्सपेंशन। अब एडियाबैटिक काहे कहते हैं भाई इसको, क्योंकि हम मान के चलते हैं कि हमारे इंजन सिलेंडर के वॉल से कोई हीट ट्रांसफर नहीं हो रहा है। जनरली हो रहा होता है पर बहुत कम अमाउंट में होता है जितना कि यहाँ पे जनरेट हो रहा होता है, तो निग्लेजिबल मान लेते हैं। और चूंकि अभी कंबशन स्टार्ट हुआ है तो जो आपका सर्कुलेशन है किसका, कूलेंट का, वो भी हम रोक के रखते हैं। आपको पता है स्टार्टिंग में हमने इसको डिस्कस किया हुआ है, ताकि स्टार्टिंग का प्रॉब्लम ना हो। थर्मोस्टेट हमने लगा के रखा हुआ है कि बेटा जब सिलेंडर वॉल का टेम्परेचर एक पर्टिकुलर टेम्परेचर अचीव कर लेगा उसके बाद तुम सर्कुलेट होना। सपोज एग्जांपल के लिए शायद मैंने उस टाइम 150 या 200 या 250 कुछ बताया होगा आपको। डिपेंड करता है कि हमारा इंजन की कैपेसिटी क्या है, कौन से मटेरियल का हमारा सिलेंडर बना है, ठीक है। ऑब्वियसली अगर इंजन का कंप्रेशन रेशियो ज्यादा होगा तो जो सिलेंडर का मटेरियल होगा वो अलग होगा, उसकी स्ट्रेंथ अलग होगी। अगर कम पावर का होगा तो मटेरियल अलग होगा, स्ट्रेंथ अलग होगी, उसके हिसाब से उसके टेम्परेचर बियर करने की, उसकी प्रेशर बियर करने की, स्ट्रेस बियर करने की कैपेसिटी भी अलग होगी। सिंपल इज दैट। तो जब एक्सपेंशन हो रहा होगा इसका तो क्या होगा, यहां का जो अनबर्न्ड पार्टिकल है वो कंप्रेस हो रहा होगा। क्या हो रहा होगा भाई, कंप्रेस, क्योंकि हाई प्रेशर वेव क्या हो रही है, आगे बढ़ रही है और जो अनबर्न्ड पार्टिकल है उसको कंप्रेस कर रही होगी, कंप्रेस कर रही होगी। और ये अनबर्न्ड पार्टिकल जो चार्ज है ना बेचारा, यहां पे देखो ज्यादा समझ में आएगा। ये क्या ऐसे वेव जा रही है, इसको कंप्रेस करते हुए अब ये चार्ज बेचारा कोने में घुसता जा रहा है, घुसता जा रहा है, घुसता जा रहा है। वो कहते हैं ना कि जो कमजोर होता है उसको सारे लोग दबाते हैं। दिस इज द रूल ऑफ नेचर, कि अगर आप कमजोर हो तो आपको दबाया जाएगा, चाहे इंसान हो, जानवर हो, पेड़ हो। देखो पेड़ के ऊपर भी ये कुछ चढ़ जाता है, पता नहीं कौन सा झाड़ टाइप का होता है, पेड़ को सुखा देता है। क्यों भाई, कमजोर है पेड़, उसको हटा नहीं सकता। आप कमजोर हो तो आपको भी आसपास पड़ोसी जिम्मेदार दबा रहे होंगे। छोटे भाई हो तो बड़ा भाई चपाट मार देता है। प्रॉब्लम बहुत सारी है, तो जो कमजोर है उसको दबाते हैं लोग। तो यहाँ का पार्टिकल दबाता जाता है, इसको दबता जाता है बेचारा, दबाता जाता नहीं है, दबता जाता है। क्यों दब रहा है, क्योंकि उसके पास स्ट्रेंथ कम है, उसका प्रेशर भी कम है इससे और टेम्परेचर भी कम है। पर इसकी भी एक लिमिट होती है। जब कोई आदमी आपके सर्वाइवल पे क्वेश्चन मार्क लगा देता है ना, तब आपको गुस्सा आता है। और ये चार्ज भी एकदम गुस्से से भर जाता है। गुस्से से मतलब प्रेशर और टेम्परेचर से भर जाता है और कहता है आओ बेटा अब तुमको सबक सिखाते हैं। फ्लेम जो इसको दबा रही है इसके पास नहीं पहुंच पाती है, तब तक वो फट जाता है। कहता है अच्छा तुम्हारे हमारे पास कंबशन में पार्टिसिपेट करवाने के लिए लो। अब जैसे ही ये फटता है, एक अपोजिट वेव जनरेट होती है और इस वेव को टक्कर मार देती है। मतलब यहां से आप देख रहे होगे ना जिग जगह बनाया है, इसका मतलब अब वेव का कोई डायरेक्शन बचा नहीं है। ये अपोजिट वेव इसको धक्का मारती है, दोनों कंबाइंड होकर एक बहुत हाई इंटेंस वेव जनरेट होती है, फ्लेम जनरेट होती है जिसकी स्पीड भी बहुत ज्यादा होती है और वो टक्कर मारता है हमारे वॉल को। अब एक क्वेश्चन आपके मन में आएगा कि अच्छा ये फटता क्यों है, यहां वाला पार्टिकल क्यों नहीं फट गया, यहां वाला क्यों नहीं फट गया अपने आप, यहां वाला क्यों नहीं फट गया। तो इसका रीजन है कि यहां पे जो पार्टिकल है ना उसको इतना टाइम मिला या फ्लेम को वहां तक पहुंचने में इतना टाइम लगा कि इसने अपना टेम्परेचर बढ़ा के सेल्फ इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंचा दिया या ऑटो इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंचा दिया।
अब जैसे ही कोई पार्टिकल का या कोई चार्ज का, किसी चार्ज का टेम्परेचर ऑटो इग्निशन तक पहुंचता है तो उसे फिर किसी चिंगारी की जरूरत नहीं पड़ती, वो ऑटोमेटिकली इग्नाइट हो जाता है, जैसे सीआई इंजन में होता है। और यहीं पे बनता है दो क्वेश्चन जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। एक क्वेश्चन तो ये है, कई बार पूछा है आपसे एग्जाम में कि ये बताओ कि जो डेटोनेशन होता है या नॉकिंग होती है एसआई इंजन में, वो स्टार्टिंग के चार्ज के वजह से होती है या फिर इंड के चार्ज के वजह से होती है? तो आपका जवाब क्या होगा? इंड के चार्ज के वजह से होती है, क्योंकि स्टार्टिंग का जो चार्ज है उसके पास इतना टाइम नहीं होता है कि वो हीट को एब्जॉर्ब करके अपना टेम्परेचर इतना आगे बढ़ा ले कि सेल्फ इग्नाइट हो जाए। अपना टेम्परेचर उतना आगे नहीं बढ़ा पाता है, तब तक फ्लेम उसके पास आती है और उसको कंबशन में पार्टिसिपेट करवा देती है, तो वो होता है नॉर्मल कंबशन। ठीक है, मगर यहां पे क्या होता है, फ्लेम को पहुंचने में लगता है टाइम, और ये चार्ज तब तक हीट को एब्जॉर्ब करता रहता है। हीट को यहां पे कंबशन हो रहा है, उस वाली हीट को भी एब्जॉर्ब कर रहा है, और दूसरी ये वॉल से चिपका हुआ है तो वॉल के हीट को भी एब्जॉर्ब करता रहता है। तो हीट को एब्जॉर्ब करके दूसरा टाइम फैक्टर, इसको टाइम मिल गया हीट को एब्जॉर्ब करने का, तो क्या करता है, फट जाता है। आपको पता ही है कि अगर लाखों करोड़ों अमाउंट जूल ऑफ हीट पड़ी हुई है आसपास और आपको टाइम नहीं मिलेगा तो आप जलोगे क्या? नहीं जलोगे ना। मान लीजिए नैनो सेकंड के लिए खूब हॉट बॉडी को भी आप टच करो तो जलोगे नहीं, मगर एक मिनट के लिए किसी उससे कम, मतलब 50 डिग्री वाले को भी 1 मिनट के लिए पकड़ के रखो तो जल जाओगे। मतलब टाइम फैक्टर भी मैटर करता है। तो उतने टाइम में ये हीट एब्जॉर्ब करके ऑटो इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंच जाते हैं और फट जाते हैं। तो एक चीज तो समझ में आ गया कि यहां वाला चार्ज नहीं फटता है, यहां वाला फटता है। कॉर्नर वाला जिसको दबाया गया था, गुस्से से भर गया था, प्रेशर और टेम्परेचर से भर गया था, वो फट गया। ठीक है, अच्छा, इसका उल्टा होता है आपके सीआई इंजन में। ये भी क्वेश्चन पूछता है, हालांकि सीआई को हम आगे सब्र से पढ़ेंगे, क्योंकि बात आ गई हो तो बता देता हूं। सीआई इंजन में यहां पे लास्ट चार्ज पार्टिसिपेट कर रहा है, किसमें? डेटोनेशन में या नॉकिंग में। सीआई में स्टार्टिंग वाला चार्ज करता है। सीआई में होता क्या है, इग्निशन डिले होता है। यहां पे एक टर्म आएगा इग्निशन लैग, दैट इज द डिफरेंट। इग्निशन लैग, प्री इग्निशन, ये दोनों एसआई में आते हैं, मतलब स्पार्क इग्निशन इंजन में आते हैं। और इग्निशन डिले जो टर्म होता है वो आता है आपको सीआई इंजन में। इग्निशन डिले क्या होता है, जब हमारा पिस्टन टीडीसी पे होता है उस टाइम हम उसमें फ्यूल इंजेक्ट करते हैं ताकि कंबशन प्रोसेस स्टार्ट हो। पर होता क्या है, अब फ्यूल उतना ऑटोमाइज नहीं हुआ, उसकी वोलेटिलिटी उतनी अच्छी नहीं है, डीजल की स्पेशली बात करें तो, पेट्रोल इतना, तो थोड़ा टाइम लगता है बर्न होने में। और जितना टाइम लगाता है वो बर्न होने में, उतने टाइम में वहां पे ढेर अमाउंट में, मतलब ज्यादा अमाउंट में या ह्यूज अमाउंट में आप कह सकते हो, वहां पे क्या होता है, चार्ज कलेक्ट हो जाते हैं और वो अचानक से बर्निंग स्टार्ट होती है उनकी, और वो हो जाता है एबनॉर्मल। तो सीआई इंजन में इग्निशन लैग जितना बड़ा होगा उतना ज्यादा अमाउंट ऑफ चार्ज कलेक्ट होंगे और उतना ज्यादा तरीके से वो ब्लास्ट होंगे और उतना ही ज्यादा प्रेशर और टेम्परेचर जनरेट होगा और वहां पे नॉकिंग होगी। तो क्वेश्चन क्या बना कि इसमें इंड चार्ज पार्टिसिपेट करता है, सीआई इंजन में स्टार्टिंग वाला चार्ज पार्टिसिपेट करता है। दूसरी चीज, सीआई इंजन में कंबशन के स्टार्टिंग में ही जो डेटोनेशन की प्रॉपर्टी होती है वो स्टार्ट हो जाती है, डेटोनेशन स्टार्ट हो जाता है। एसआई इंजन में कंबशन टेंड्स टू अपने इंड पे होता है, तब डेटोनेशन स्टार्ट होता है। समझ में आ रही है बात? ये दोनों मेजर डिफरेंस होता है दोनों में। कई बार आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया है। अब इससे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आता है कि ठीक है, डेटोनेशन होता है तो इतना क्या हो जाता है कि इतना हम वरीड हैं और इतना ढंग से इसको पढ़ रहे हैं कि बहुत बड़ी संकट है, समस्या है। तो अगर हम बात करें प्रैक्टिकलिटी की, तो अगर नॉर्मल कंबशन होता है तो यहां पे जो प्रेशर होता है ना, वो अराउंड 50 बार से लेके 60 बार के आसपास होता है। ऑब्वियसली ये इंजन के कैपेसिटी पे डिपेंड करता है, कंप्रेशन रेशियो क्या है उस पर डिपेंड करता है। पर मैं प्रैक्टिकलिटी में जो कार यूज हो रही हैं उनका बता रहा हूं कि एवरेज प्रेशर ये होता है। और एक बार जब ऑटो इग्निशन आया इसमें या नॉकिंग की फिनोमिना आई, तो ये जो प्रेशर है 3 to 4 टाइम बढ़ जाता है। ये 150 बार से लेके 200 बार तक पहुंच जाता है। एक बहुत बड़ा प्रेशर, एक ह्यूज अमाउंट का प्रेशर है। और इस प्रेशर के साथ साथ यहां पे जो फ्लेम जनरेट हुई है ना, ड्यू टू द ऑटो इग्निशन, क्योंकि एकदम से वो कंप्रेस होके फटा है, तो ये भी बहुत ज्यादा होती है। और इतना ज्यादा होती है, अभी मैं बताता हूं कितना ज्यादा होती है। अभी मैं आपको अमाउंट बता दूं तो ये होता है
300 से लेके 1000 मीटर पर सेकेंड। अगर आप इसके इंटेंसिटी को फील कर पा रहे हो कि कितनी ज्यादा स्पीड है तो ठीक है, नहीं तो समझाने के लिए मैंने एक एग्जाम्पल भी लिया है। हेरिकेन के बारे में आपने सुना ही होगा, ये 2014-15 की बात है। जब ये आया था तो इस तूफान की जो स्पीड थी, एयर स्पीड, वो कितना थी? 360 किमी पर आवर। 360 किमी ये कहां थी? जहां से ये स्टार्ट हुआ था, डीप सी में। अब ये 360 कितना है भाई? 100 मीटर पर सेकेंड के आसपास है। ये एग्जैक्टली भी कहें तो 100 के आसपास है, या ये वाला है तो थोड़ा कम है, ठीक है। जब ये इतना कम था तो इतना अमाउंट में वाटर उठा के ले आते हैं। वाटर कैसे उठाएगी कोई चीज? मतलब उसके पास क्या है? पावर है, उसके पास क्या है? फोर्स है। और हालांकि जब ये लैंड को हिट करते हैं ना, तो ये जो स्पीड होती है आधी की आधी हो गई रहती है, मतलब हाफ एंड हाफ क्वार्टर हो गया रहता है इसका, उससे भी कम हो गया रहता है। अलग अलग एरिया में अलग अलग इंटेंसिटी के साथ ये हिट करते हैं, मगर ये वाली इंटेंसिटी कहीं पे नहीं होती है, डीप सी में ही होती है जहां से ये स्टार्ट होता है। तो आप सोच के देखो कि इतना कम वेलोसिटी थी तो इतना ह्यूज अमाउंट में वाटर लेके आए। सुनामी का नाम आप लोगों ने सुना होगा। यहाँ पे 560 to 800 किमी, मतलब ये कुछ आ जाएंगे 250 के आसपास मैक्सिमम मान लेते हैं। मतलब जितना इनकी मैक्सिमम स्पीड है, जब ये तहस नहस ऐसा कर रहे हैं कि देखो एकदम ऐसा लगता है कि पूरा समंदर उठा के लाई है एयर। जब इतनी स्पीड होती है एयर की तो ये पूरा समंदर का पानी खाली कर देता है। तो भैया आप सोच के देखो कि जो इनकी मैक्सिमम स्पीड है, यहां से तो वो शुरुआत कर रही है, जो हमारी फ्लेम है उसकी इंटेंसिटी को आप फील कर पा रहे हो? कितना पावर है, कितना काइनेटिक एनर्जी है उसके पास। और जब वो वॉल को टक्कर मार के अपनी पूरी काइनेटिक एनर्जी को लॉस करेगी तो कितना इंपैक्ट डालेगी, सोच के देखो आप। यहां पे देखो ये जेट हैं, दुनिया के फास्टेस्ट जेट। हालांकि ये लीगल डाटा या एथराइज डाटा नहीं है, पर कहते हैं कि मैक्सिमम जो स्पीड है बनाया हुआ है यूएस से, चाइना और रशिया ने, ये कुछ बनाया हुआ है आपकी 500 से लेके 600 मीटर पर सेकेंड की स्पीड। इस स्पीड से भी ज्यादा स्पीड होती है उस प्लेन की। सोच के देखो, एक प्लेन जो एरोप्लेन आपके लैंड कर रहा होता है एयरपोर्ट पे, उसके आसपास हम होते हैं तो हमें कैसा फील होता है कि कितना तेज एयर आ रही है। और ये तो भाई फाइटर जेट हैं जो प्लेन से कई गुना ज्यादा स्पीड से चल रहे हैं, और इसके से ज्यादा स्पीड उस फ्लेम की है जो हमारे वॉल को हिट कर रही है। सोच के देखो उसके पास कितनी काइनेटिक एनर्जी है। और यहां पे भाई प्रेशर भी है उसके पास, ऐसा नहीं कि केवल वेलोसिटी है, वेलोसिटी के साथ साथ उसके पास प्रेशर भी है। अब इतना प्रेशर और टेम्परेचर से वॉल को हिट करेगी, बेचारा क्या करेगा यार, ये मतलब फट जाना चाहिए इसको, पर नहीं फटता है। यही है कमाल वाली बात। मैकेनिकल सिस्टम में दम तो है, जैसे आप मैकेनिकल के स्टूडेंट हो, आप में दम है, वैसे ही इस वॉल में भी दम है। क्योंकि ये जो फिनोमिना होती है बड़े कम टाइम के लिए होती है, और इतना फ्रैक्शन ऑफ टाइम के लिए होता है कि उतने टाइम में जब तक ये जो मटेरियल है फील कर पाए कि उसको किसी ने धक्का दिया है, हाई प्रेशर से हिट किया है, तब तक तो प्रेशर खत्म हो जाता है। मतलब सेंसिटिविटी इतनी तो होती नहीं कि जो यहाँ पे भी जो एटम है वो भी सोए पड़े हैं, मजे में है, सॉलिड बन के पड़े हुए हैं एकदम कोवैलेंट बॉन्ड बना के, उनको फील होता है कि यार कोई धक्का मार रहा है। तब तक वो देखते हैं हाँ धक्का मारा कोई क्या, तो पूछते हैं एक दूसरे से, तब तक धक्का गायब हो जाता है, तो इसलिए झेल जाते हैं। और एक चीज और है कि ये केवल इस तरीके का प्रेशर और इतना वेलोसिटी इनके पास नहीं होता है, इसके अलावा यहां पे मैंने 100 लिख दिया था, ये 1000 है। इसके अलावा ये अपना नेचर भी चेंज करते रहते हैं, ये भी बड़ी खराब बात है यार। आप एक एग्जांपल से समझो, जैसे मैं आपको धक्का देता हूं और कंटिन्यूअस फोर्स ऐसे धक्का दूं, ठीक है, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, ऐसे धक्का दे रहा हूं, चल रहे हो, कोई बात नहीं है। मगर आप सोच के देखो कि उससे कम फोर्स से मैं आपको ऐसे ऐसे हिलाऊं तो कैसा फील होगा ना, ऐसा मन करेगा कि घूम के चपाट जड़ दूं, नहीं? तो वैसा ही होता है जब कहीं पे वाइब्रेशन हो रहा होता है, भले वो कम इंटेंसिटी के साथ हो, और यही काम ये करता है क्योंकि यहां पे होता है कोलिजन, ठीक है। और फिर कितने मॉलिक्यूल यहां पे फट रहे हैं इसकी भी गारंटी नहीं है। कभी मान लीजिए 2% मॉलिक्यूल फट रहे हैं, कभी 4%, कभी 5%, मतलब जो टोटल चार्ज हैं कभी उसके 2% यहाँ पे ऑटो इग्नाइट हुए, कभी 3% ऑटो इग्नाइट हुए, कभी 4% ऑटो इग्नाइट हुए, और ये साइकिल बहुत तेजी से चलती रहती है। तो ये जो प्रेशर और इंटेंसिटी है काइनेटिक एनर्जी की, ये भी चेंज होती रहती है। तो कम प्रेशर भले भी हो, पर वो अपने मैग्नीट्यूड को या डायरेक्शन को, कोई भी फोर्स अपने मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन को अगर चेंज करता है या फिर दोनों को चेंज करता है, तो वो
बहुत ज्यादा खतरनाक हो जाता है। मतलब मल्टीप्लाई कर लो कि पहले जितना खतरनाक था ना, वो अगर अपने मैग्नीट्यूड को चेंज करता है तो 10 टाइम ज्यादा खतरनाक हो जाएगा। अगर मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन को दोनों को चेंज करता है तो मान लो 10 टाइम और खतरनाक हो जाएगा। मतलब 100 टाइम खतरनाक हो जाता है वो, कि फटाफट अपने मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन को चेंज करे, मतलब हिला के रख देगा। आप लोगों ने देखे होंगे कहीं छोटा मोटा मशीन चल रही होती तो भी वॉल में क्रैक प्रोपगेशन हो जाते हैं, वो एकदम थोड़ी सी वाइब्रेट कर रही है, पर वो वाइब्रेशन ऐसा होता है कि वो अपने मैग्नीट्यूड को चेंज करता रहता है। जो मॉलिक्यूल्स होते हैं उनको समझ में नहीं आता है कि आगे जाना कि पीछे जाना, यार ये तो घुमा रहा है आगे पीछे, तो बेचारे फट जाते हैं, थक जाते हैं। तो ये वाइब्रेशन प्रोड्यूस करता है जो कि हमारे इंजन के लिए बहुत खराब होता है, वो भी इतना हाई इंटेंसिटी का वाइब्रेशन। ठीक है, तो बहुत इंपैक्टफुल होता है। पर एक फायदा ये है कि बड़े कम टाइम के लिए होता है, इसलिए हमारा सिस्टम बच जाता है। और कुछ हम जुगाड़ भी लगाते हैं जिसके वजह से इसके इंटेंसिटी को या फिर जो यहाँ पे हमारा चार्ज है इग्नाइट हो उसको भी हम कम कर पाते हैं। प्रैक्टिकलिटी के हिसाब से बात करें तो ऐसा कहा जाता है कि 5% के आसपास जितना टोटल चार्ज है उसके 5% के आसपास अगर चार्ज ऑटो इग्नाइट होते हैं तो हमारा सिस्टम झेल जाता है उसके शॉक को। पर अगर ये ज्यादा हो गए इससे, ठीक है, अगर ये 7 to 10% हो गए तो मे बी इसके वजह से हमारे सिस्टम में डैमेज हो सकता है, क्योंकि उस टाइम पे और ज्यादा टेम्परेचर बढ़ेगा और ज्यादा प्रेशर बढ़ेगा, क्योंकि सारे मिलके इकट्ठा लड़ रहे होते हैं। तो हम कोशिश करते हैं कि कम चार्ज हो। अभी किस चीजों पे डिपेंड करता है, ऑब्वियसली बहुत सारी चीजों पे, फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। आगे हम एक एक फैक्टर को डिस्कस करेंगे डिटेल में, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये फिनोमिना समझ में आ गई होगी। अब बस एक क्वेश्चन दिमाग में आना चाहिए आपके आगे, जितना भी हमारा डिस्कशन होने वाला है, एक चीज समझ के आप रखना कि किस तरीके से हम ऑटो इग्निशन को कम कर सकते हैं।